હિમર્શિષ અનુભવ મળશે અમદાવાદ એડિશનના કેન્દ્રમાં આઈ એમ કે જે દ્વારા બનાવેલું એક નવું છે સ્ટોનેક્સ ગ્લોબલ ચીફ માર્કેટિંગ ઓફિસર સુશાંત પાઠકે જણાવ્યું કે સ્ટોન પોર્ટે દરેક એડિશન સાથે અમે સ્ટોનને નવા સંસ્કૃતિ ભૌગોલિક ક્ષેત્રમાં સ્થાન આપવાનો પ્રયાસ કરી રહ્યા છે જે અમને યાદ અપાવે છે કે તેમની હાજરી ટાઈમલેસ અને उन्नार्ड गौरव स्थानिक बनेली छे अहमदाबादテナ કાયમી સ્થાપત્ય વારસા અને કલા ને જીવંત રાખવા માટે પણ આ પ્રદર્શન ખૂબ જ અનુભવવાલાયક બનશે અમદાવાદ બહોત હી અહેમ શહેર હે ઇસીલી હમને અમદાવાદ કો ચૂઝ કિયા યહા પે જિસ તરીકે કે આ આર્ટિસ્ટ કે સાથ હમારી વાતચીત હુઈ હમે ઉન આર્ટિસ્ટ કી ડેપ્થ કો સમજેતે હી બહોત અચ્છા લગા બહોત હી ટેલેન્ટ હે ઇસ શહેર મે जिन भी लोगों के साथ हमने काम किया हमें दोनों चीज़ें यहाँ पे मिली एक तो टैलेंट है दूसरा टैलेंट की परख है तो इसी सारे कारणों के साथ हमने अहमदाबाद शहर को चूज़ किया और हमारा रिश्ता पहले भी बहुत मजबूत रहा है अहमदाबाद के साथ और आगे आने वाले समय भी, भी हम देख रहे हैं कि ये रिश्ता और मजबूत होता जाएगा आने वाले समय में इसकी जो प्रदर्शनी है अलग अलग शहरों में की जाएगी जो हमारा डिजाइन डिस्ट्रिक्ट आ रहा है दिल्ली में वहाँ पे इसकी एक परमानेंट प्रदर्शनी होगी उसके अलावा पूरे देश विदेश में इसकी हम प्रदर्शनी लेके जाएंगे जो हमारा ये टैलेंट है और जो ये मिनरल है इसके बाद बारे में कि इसकी रिस्पेक्ट हो इसको एलिवेट किया जा सके इसके बारे में हम पूरे देश विदेश में अपना ये जो आचार विचार है लेके जाएंगे हमारे पत्थर हम हर मतलब जगह से लेते हैं तो राजस्थान और देश विदेश के सारे किस्म से हम पत्थर लेते हैं हम पांच कॉन्टिनेंट्स अगर मैं कहूँ वहाँ से सारे पांचों कॉन्टिनेंट से पत्थर लेते हैं आज 250 प्लस क्वारीज हैं जहाँ से हम पत्थर लेते हैं तो हर पत्थर की अपनी अलग विशेषता है तो मेरे लिए ये कहना कि एक पत्थर के प्रति ज़्यादा या एक पत्थर के प्रति कम कहना बहुत मुश्किल हो पाता है जब भी ये सवाल आता है हमारे लिए हर पत्थर अलग है यूनिक है और उतना ही कीमती है तो सारे पत्थरों के लिए हमारे प्रति उतना ही रिस्पेक्ट आता है हमेशा जी सर हेलो आ, मेरा नाम अस्फिर है शेख भी बुलाते हैं मेरे को तो मैं बेसिकली आंध्र प्रदेश में हूँ और पिछले सत्रह अठारह अच्छा सालों से मेरा स्टूडियो बरोड़ा में हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अभी जो प्रेजेंट जो स्टोन हम लोगों ने यहाँ पे डिस्प्ले किया है तो बेसिकली इटली से इम्पोर्ट किया हुआ स्टोन है जो स्टोन एक्स जो कंपनी है किशनगढ़ में जो अभी उनकी फैक्ट्री है तो उन्होंने हम लोगों को एक चांस दिया है इस पर काम कर सके क्योंकि तो इंडियन मार्बल यहाँ पे जो मिल रहा है वो तो हम लोग के लिए अवेलेबल है लेकिन ये वो चीज़ है जो बाहर से जो आ रही है तो हम लोगों के लिए इतनी ज्यादा जल्दी अवेलेबल नहीं होता तो फिर मैंने ट्राई किया कि चलो कि कि काम करके इसमें कुछ कोशिश करते हैं तो फिर मैंने सोचा कि आ, इसमें मैं कॉटन बनाऊंगा क्योंकि स्टोन का कलर भी वाइट है और ये इसमें काम करने में बहुत ईजी और

Uh, मेरे साथ मैच कर रहा था माइग्रेशन को लेके जो चल रहा था तो वो वो जो माइग्रेशन मैंने कोशिश किया है कि यहाँ पे किया जिस तरीके से स्टोन भी इटली से इंडिया आया वो भी माइग्रेशन में सोचा कि चलो सब सब तरीके से ये मैच कर रहा था जिससे मैंने सोचा कि चलो करते हैं साइक एक शिल्पकार है कि जैसे प्रैक्टिकल लेबर मटेरियल और स्वरूप वच्चे संबंधों ने फरी व्याख्याकित करी आई एम कॉटन એક આકર્ષિત વિસંગતતા પણ રજૂ કરી છે ક્ષણભંગુ રેશમને એન્ડ્રોટ્રિંગ સ્ટોનમાં રૂપાંતરિત કરવાનું કાર્ય પણ તેમણે કર્યું છે સ્તન પોટેસમાં રોકાયેલા કારીગરો રાજસ્થાન અને ગુજરાત વચ્ચે ના સરહદથી આવે છે આ પ્રાદેશિક ઐતિહાસિક તેમની સુસંસ્કૃત પથ્થર પણ અહીંયા રજૂ કરાય છે માત્ર આરસપાણ સમર્પિત જે મંદિરો કિલ્લાઓ અને મુગલોની કૃતિઓ પથ્થરોમાં છે તેની પ્રેક્ટિકલ માધ્યમોને નકારીને ફક્ત કોતરણી અને કામની એવી ટેકનિકનો પણ અહીંયા તમને જોવા મળશે આમ એક સ્ટોનની અદ્ભુત સંસ્કૃતિ તેમજ સમકાલીન સમન્વયનું અહીંયા પ્રદર્શન જોવા મળશે દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપ નિહાળતા રહો એસ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર